हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। हमारे पास एक सेट आया है, ये सोनी का पंजाब से। इसका मॉडल नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है E290। तो इसके अंदर नो साउंड का फॉल्ट बताया था। चलिए इसको चेक कर लेते हैं, एक बार खोल लेते हैं इसको, किस कंडीशन में आया है हमारे पास ये। तो देखिए फ्रेंड्स, ये सिस्टम ओपन करके ही भेजा हुआ है। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर ये चालू किया है, एफएम पे लगाया हुआ है। और इसकी सिग्नल्स वगैरह जो हम चेक करते हैं यहाँ पर, ये सभी आ रहे हैं। लेकिन इस आईसी से, जो यहाँ पर आईसी लगी हुई है, इससे आउट नहीं हो रहे हैं। TS5538 से सिग्नल्स आउट नहीं हो रहे हैं। तो इस हीट सिंक को ओपन करके देखते हैं क्या हुआ है इसके अंदर। तो आईसी की पिने वगैरह भी ठीक है। अब इसकी जो TS5538 के अगल बगल में जो रेजिस्टेंस लगी है, इनको भी चेक करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये म्यूट में होगी तब भी ये साउंड नहीं देगा। देखिए, तो फ्रेंड्स, ये हमारा सिस्टम रेडी हो गया है। इसके अंदर यहाँ पर ये रेजिस्टेंस लगी हुई है के की वैल्यू में, ये सब चेक करनी पड़ती है हमें। इसमें से एक रेजिस्टेंस हमारी ख़राब निकली, ये देखिए रखी हुई है मेरे पास। ये देखिए, बस एक ही रेजिस्टेंस ख़राब थी। अभी हमारा सिस्टम साउंड आ गई है इसके अंदर। इसके अंदर हीट सिंक लगा के मैं चला के दिखाता हूँ। ऑन हो गया है। अब इसको ऑन करेंगे यहाँ से। इसके माइक्रो स्विच भी खराब है, वो ये एफएम पे आ गया। देखिए अब आएगी साउंड, इसमें कुछ टाइम में आती है। देखिए आ गई है। ये चैनल हमारे रिमोट से बंद किए होंगे। वूफर देखेंगे, वूफर में भी आ रही है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, और आपकी कोई इंक्वायरी है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।
मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, थैंक यू।